Hello students, welcome to today's class. Today we will continue the remaining chapter, which is nutrition in plants. Okay, so students, in the previous class we all studied that plants synthesize carbohydrates in the form of glucose. Okay, so today we will study that the synthesis of plants food other than carbohydrates, that is glucose. Okay, so today we will study that how plants make another nutrients like carbohydrates, fats, proteins, vitamins and minerals. So students, we all know that we also eat the plant sources as food, okay, which are wheat, rice and pulses. So these food contains these all nutrients. Okay, so how this all nutrients synthesis in plants? We studied only about carbohydrates. So what are these? How they synthesis? How plants synthesis these four nutrients? So we will study this only. Okay, हम सबको पता है कि plants के plants हम लोग plants के food ये खाते हैं कि wheats, rice, pulses खाते हैं एज अ प्लांट फूड. ओके, सो फूड के रूप में. तो हम लोग आज यही पढ़ेंगे कि कार्बोहाइड्रेट्स को छोड़ के प्लांट्स ये चारों एलिमेंट्स कैसे बनाते हैं, कैसे सिंथेसिस करते हैं. ओके, सो देखो यहाँ पे देखो, हियर यू कैन सी दैट फोटोसिंथेसिस मेक कार्बोहाइड्रेट्स. ओके, सो व्हाट इज कार्बोहाइड्रेट? कार्बोहाइड्रेट इज मेड अप ऑफ थ्री एलिमेंट्स, दैट इज कार्बन, हाइड्रोजन एंड ऑक्सीजन. ओके, सो व्हाट अबाउट दिस proteins and fats? So but we also know that proteins contains nitrogen. So how do plants obtain nitrogen? Because you all know that nitrogen is found in the form of gas which is present in air. So how plants take that nitrogen in soluble form? So how they take nitrogen in soluble form? They convert gaseous nitrogen into soluble nitrogen with the help of a bacteria, rhizobium, which is present in the roots of the leguminous plants which we eat. Okay, so plants से हम लोग को ये पता चला कि carbohydrates बना था, plant photosynthesis से carbohydrates बना था. तो carbohydrates किस तीन एलिमेंट से बने हुए हैं? तो वो क्या क्या है? कार्बन, हाइड्रोजन एंड ऑक्सीजन. सो प्रोटीन्स और फैट्स का क्या मतलब कैसे बना है ये? तो बट हम लोग को ये भी पता है कि प्रोटीन्स कंटेन नाइट्रोजन, ठीक है, और हम लोग को ये भी पता है कि नाइट्रोजन प्रेजेंट कैसा है, कैसा फॉर्म में प्रेजेंट है, एयर फॉर्म में प्रेजेंट है. तो ये नाइट्रोजन को प्लांट्स कैसे सॉल्यूबल फॉर्म में अपने फोटोसिंथेसिस के लिए, मतलब प्रोटीन्स बनाने के लिए कैसे यूज करते हैं? तो कैसे यूज करते हैं? देयर इज अ राइजोबियम बैक्टीरिया विच कन्वर्ट्स द गैसियस नाइट्रोजन इनटू सॉल्यूबल नाइट्रोजन. ओके, and they can also use that nitrogenous fertilizers and manure. Okay, I hope you all understood this. So another one, we will study the other modes of nutrition in plants. Okay, so there are some plants which do not have chlorophyll. They cannot synthesize their food like humans and animals. Such plants depends on the food produced by another plants. Okay, they use the heterotrophic mode of nutrition. Okay, but कोई plants ऐसे रहते हैं जिनमें chlorophyll नहीं होता है, वो भी अपना food synthesize खुद से नहीं कर पाते हैं, तो वो भी humans और animals के तरह दूसरे plants पे depend हो जाते हैं या फिर दूसरे कोई organisms पे depend करते हैं. तो वो mode को क्या बोला जाता है? Heterotrophic mode of nutrition. So all the heterotrophic plants are divided into three main groups, which are parasitic plants, insectivorous plants and saprotrophs. Okay children, so now we will study what are parasites. Some plants take in ready-made food from the other organisms that are called host are called parasite. So koi plants ready-made food khate hain अनदर ऑर्गेनिज्म पे डिपेंड होके, उनको क्या बोला जाता है? पैरासाइट. व्हाट इज अ होस्ट हियर? अ प्लांट और एनी अदर ऑर्गेनिज्म दैट सपोर्ट्स पैरासाइट आर कॉल्ड होस्ट. होस्ट का मतलब क्या होता है? जो अदर ऑर्गेनिज्म पे वो प्लांट्स डिपेंड है, जो रेडीमेड फूड खाते हैं उसी को बोला जाता है होस्ट.
तो एक एग्जाम्पल है यहाँ पे कस्क्यूटा, एक पेड़ है जो अमार्बल के नाम से भी जाना जाता है, तो उसमें क्लोरोफिल नहीं होता है। तो यू कैन सी हियर द येलो ट्रीज हियर, ऊपर जो येलो ट्रीज है आपको देख आप सबको यहाँ पे देख सकते हैं, लेकिन नीचे एक दूसरा ट्री है। तो ये ऊपर में जो ट्री अपने आप उग गया है, ये किस पे डिपेंड है? इस पे डिपेंड है। तो ये कौन सा ट्री है? ये है होस्ट। ओके चिल्ड्रन, आई होप यू ऑल अंडरस्टूड दिस। ये है होस्ट और ये है वो प्लांट्स जो रेडीमेड फूड खाता है, ठीक है? इस पे डिपेंड करता है, ये जो न्यूट्रिएंट्स रूट से ले रहा है अपने लिए, ये उसी को अपने लिए भी वो उससे थोड़ा शेयर लेके वो भी इसी के ऊपर डिपेंड होके जिंदा रह रहा है, ठीक है? तो इट टेक्स रेडीमेड फूड फ्रॉम द प्लांट ऑन विच इट इज क्लाइंबिंग। यू कैन सी इट इज क्लाइंबिंग ऑन दैट होस्ट प्लांट। The plant on which it is climbed, this is called host. Since it deprives the host valuable nutrients, it is called parasite. Okay? This plant is known as Cuscuta amarbal. Okay? So now we will study what are the insectivorous plants. So some plants trap the insects and eat it that come in their contact. Such insect eating plants are called insectivorous plants. Example, pitcher plant. You can see this is a pitcher plant. This is a leaf modified into pitcher. This is a lid. If any insect passes from here, it captures it and eat it. Okay. So what is the function of this pitcher plant? The pitcher structure is the modified part of the leaf. The apex of the leaf forms a lid which can open and close to the mouth of the pitcher. Inside the pitcher, there are hairs which are directed downwards. When an insect lands in the pitcher, the lid closes and the trapped insect gets entangled into the hair. The insect is digested by digestive juices secreted in the pitcher. So, इसका मतलब क्या है students? कि pitcher structure मतलब एक मिट्टी का घड़ा जैसा ये structure दिख रहा है आप लोगों को, इसका जो structure है, तो ये क्या है? एक modified part है leaf का, ठीक है? तो ये इसका apex मतलब ये पहला ऊपर वाला हिस्सा जो है वो क्या करता है, एक लीड के टाइप पे बना हुआ है, ये जैसे लीड ढक्कन के टाइप के जैसे जो बंद भी हो सकता है और ओपन क्लोज दोनों हो सकता है। तो इसके अंदर पिचर के अंदर कुछ हेयर स्ट्रक्चर है जो डाउनवर्ड्स मतलब थोड़ा नीचे की तरफ ऐसे बना हुआ है। जब भी अगर कोई इंसेक्ट वहाँ पे बैठता है गलती से भी या फिर पास भी होता है तो वो लिड अपने आप बंद हो जाता है और इंसेक्ट वहाँ पे ट्रैप हो जाता है तो वो उसको खा लेता है। और उसका जो डाइजेस्टिव जूस, जैसे कि हम लोग के अंदर भी हम लोग जो खाना खाते हैं वो कैसे डाइजेस्ट होता है, विद द हेल्प ऑफ डाइजेस्टिव जूसेस, वो सीक्रेट होता है और वो डाइजेस्ट हो जाता है, मतलब वो खाना हजम भी कर लेता है, ठीक है? समझ में आया स्टूडेंट्स? So now we will study what are saprotrophs. It is also a heterotrophic mode of nutrition. The category of organisms that take nutrients from dead and decaying matter are called saprotrophs. Okay, and the mode of nutrition is called saprophytic mode of nutrition. Example, fungi. So ये कौन से organisms हैं? ये वो हैं जो dead और कोई भी मरा हुआ चीज़, जैसे कि कोई भी वेस्ट चीज़ या फिर कोई डेड बॉडी हो या फिर कुछ भी, अगर हम लोग कोई खाना फेंक दे तो वो एक ना एक दिन वो सड़ जाता है, तो वही डेड एंड डिकेइंग मैटर पे वो ये जो ऑर्गेनिजम्स है ये वहाँ से अपना खाना लेते हैं, वहाँ पे ग्रो करते हैं, वहाँ पे अपना शेल्टर लेते हैं। तो ऐसे टाइप को ऑर्गेनिजम्स को क्या बोलते हैं? सैप्रोट्रॉफ्स। और दिस मोड ऑफ न्यूट्रिशन इज कॉल्ड सैप्रोफाइटिक मोड ऑफ न्यूट्रिशन। और इसका एग्जाम्पल क्या है? फंगी। सो फंगी ऑल्सो ग्रो ऑन पिकल्स, लेदर, कोट, क्लोथ्स एंड अदर आर्टिकल्स दैट आर लेफ्ट इन हॉट एंड ह्यूमिड वेदर फॉर लॉन्ग टाइम। अगर कोई फंगी कहाँ पे ग्रो करता है या फिर कोई पिकल्स में मतलब अचार में ग्रो करता है, लेदर में भी ग्रो करता है, क्लोथ्स हमारे कपड़े में या फिर कोई अलग आर्टिकल्स में जो बहुत देर तक एक गर्म और बहुत गर्म मतलब गर्म और ह्यूमिड मतलब हॉट मतलब तो गर्म और ह्यूमिड मतलब थोड़ा गीला गीला वेदर में वो अगर उसको रख दे तो फंगी वहाँ पे ग्रो करने लगता है। तो द फंगल स्पोर्स आर जनरली प्रेजेंट इन द एयर व्हेन दे लैंड ऑन वेट एंड वार्म थिंग्स डिजर्मिनेट एंड ग्रो। ओके, यू कैन सी हियर द फंगी ग्रोइंग ऑन ब्रेड। ओके, दिस इज द जूम वर्शन, थोड़ा सा क्लोज करके ये दिखाया गया कि सी यू कैन सी हियर द फंगी। ओके,
So now we will study about a term that is symbiotic relationship. So what is symbiotic relationship? The living together of two different species of plants as if they are parts of the same plant and help each other in obtaining food are called symbiosis. And such plants are known as symbiotic plants having symbiotic relationship. Okay? अगर कोई भी दो स्पीशीज अलग अलग स्पीशीज एक साथ रह रहे हैं और हेल्प कर रहे हैं एक दूजे को हेल्प कर रहे हैं कि अपना न्यूट्रिएंट्स शेयर कर रहे हैं उसका न्यूट्रिएंट्स ले रहे हैं शेल्टर दे रहे हैं ऐसे टाइप को रिलेशनशिप को क्या बोला जाता है सिम्बायोटिक रिलेशनशिप ओके सो इसका एग्जाम्पल क्या है फॉर सर्टन फंगी लिव इन द रूट्स ऑफ ट्रीज द ट्रीज प्रोवाइड न्यूट्रिशन टू द फंगस and in return receives help from it, take up water, nutrients from the soil. This association is very important for the tree. तो एक तरह का फंगी होता है जो ट्री के रूट्स में रहता है तो वो ट्री को क्या प्रोवाइड करता है न्यूट्रिएंट्स प्रोवाइड करता है ठीक है नहीं ट्री फंगस को न्यूट्रिएंट्स प्रोवाइड करता है और इन रिटर्न में वो कैसे हेल्प करता है वो वाटर और न्यूट्रिएंट्स सॉयल से ट्री को रिटर्न करता है तो ये एसोसिएशन बहुत है इम्पोर्टेंट किस लिए है ट्री क्यों है ट्रीज के लिए क्योंकि ये ट्रीज को ग्रो करने में बहुत हेल्प करता है ओके सो और एक एग्जांपल है विच इज लिचेंस लिचेंस आर ऑर्गेनिजम्स इन विच अ क्लोरोफिल कंटेनिंग पार्टनर विच इज एल्गा एंड अ फंगस लिव टुगेदर द फंगस प्रोवाइड्स शेल्टर वाटर एंड मिनरल्स टू द एल्गा एंड इन रिटर्न द एल्गा प्रोवाइड्स फूड विच प्रिपेयर्स बाय फोटोसिंथेसिस सेम हियर एल्गा का भी लिचेंस का भी वही है उसमें एक एल्गा और फंगस रहते हैं जो एक दूसरे को वाटर मिनरल्स शेल्टर से हेल्प करते हैं तो अभी लास्ट पॉइंट आ गए हैं हम लोग नाउ वी आर इन द एंड ऑफ द चैप्टर सो व्हाट आर दिस व्हाट इज दिस क्वेश्चन हाउ न्यूट्रिएंट्स आर रिप्लेनिश्ड इन द सॉयल न्यूट्रिएंट्स सॉयल में कैसे रिप्लेनिश होते हैं मतलब कैसे अब सॉयल को सॉयल में वो घुल जाते हैं एकदम अच्छी तरीके से सो फर्स्ट पॉइंट क्या है प्लांट्स एब्जॉर्ब मिनरल्स न्यूट्रिएंट्स फ्रॉम द सॉयल सो देयर अमाउंट इन द सॉयल कीप ऑन डिक्लाइन ठीक है फर्टिलाइजर्स एंड मैन्योर्स कंटेन प्लांट न्यूट्रिएंट्स सच एज नाइट्रोजन पोटेशियम फॉस्फोरस एक्सेट्रा दीज न्यूट्रिएंट्स नीड टू बी एडेड फ्रॉम टाइम टू टाइम टू एनरिच द सॉयल फर्टिलाइजर्स और मैन्योर्स में मैन्योर्स जो प्लांट्स में मौजूद रहते हैं मतलब जो प्लांट्स कंटेन करते हैं उसमें से क्या क्या न्यूट्रिएंट्स है नाइट्रोजन है पोटेशियम है फॉस्फोरस है तो ये न्यूट्रिएंट्स टाइम टू टाइम ऐड होना चाहिए सॉयल में ठीक है सॉयल को एनरिच करने के लिए वी कैन ग्रो प्लांट्स एंड कीप देम हेल्दी इफ वी कैन फुलफिल द न्यूट्रिएंट रिक्वायरमेंट ऑफ द प्लांट्स ओके क्रॉप रिक्वायर्स अ लॉट ऑफ नाइट्रोजन टू मेक प्रोटीन्स आपको मैंने अभी थोड़ी देर बोला थी कि नाइट्रोजन बहुत इंपॉर्टेंट होता है प्रोटीन सिंथेसिस में तो दो नाइट्रोजन गैसेस अवेलेबल इन प्लेंटी इन द एयर प्लांट्स कैन नॉट यूज इट इन द मैनर दे कैन यूज कार्बन डाइऑक्साइड दे नीड नाइट्रोजन इन अ सॉल्युबल फॉर्म प्लांट्स को प्रोटीन सिंथेसिस करने के लिए नाइट्रोजन सॉल्युबल फॉर्म में चाहिए सो द बैक्टीरियम कॉल्ड राइजोबियम कैन टेक एटमोस्फेरिक नाइट्रोजन एंड कन्वर्ट इन टू अ soluble form but rhizobium cannot make its own food so it lives in the root of gram peas mung beans these are called leguminous okay and provides them with nitrogen most of the pulses are obtained from leguminous plants so this bacteria which is called rhizobium wo atmosphere wo plants ke roots mein present rehta hai theek hai aur wo kya karta hai wo atmospheric nitrogen matlab gaseous form nitrogen ka लेके ऑब्जर्व मतलब ये करके वो लेके कंजर्व करके वो क्या करता है उसको कन्वर्ट करता है सॉल्युबल फॉर्म में लेकिन राइजोबियम अपना खाना खुद नहीं बना सकता इसीलिए वो रूट्स मतलब जो ग्राम के ट्री प्लांट्स हैं पीज हैं मूंग है दीज आर ऑल कॉल्ड लेग्यूमिनस प्लांट ठीक है तो इनको नाइट्रोजन प्रोवाइड करता है और बदले में थोड़ा बहुत खाना उनसे वो ट्रीज से थोड़ा लेता है ठीक है एंड दीज ऑल आर कॉल्ड लेग्यूमिनस मतलब पल्सेस जो भी पल्सेस हम लोग देखे हो कि हम लोग फूड हिसाब से जो खाते हैं फूड सोच के वो सारे लेग्यूमिनस प्लांट्स होते हैं ओके सो इन रिटर्न द प्लांट्स प्रोवाइड फूड एंड शेल्टर टू द बैक्टीरिया तो इन रिटर्न में प्लांट्स मैंने अभी बोला कि ब्लैक फूड और शेल्टर मिलता है उनको बैक्टीरिया को दस दे हैव अ सिम्बायोटिक रिलेशनशिप यहाँ पे भी वो एक अपना सिम्बायोटिक रिलेशनशिप फॉर्म कर रहे हैं एक दूसरे पर डिपेंड हो रहे हैं ठीक है सो दिस एसोसिएशन इज ऑफ ग्रेट सिग्निफिकेंस
for the farmers. They do not need add nitrogen fertilizer to the soil in which leguminous plants are grown. तो इस association बहुत helpful है farmers लोग के लिए, उन लोग को nitrogen और add करने का, nitrogen का जो fertilizer होता है वो add करने का जरूरत नहीं पड़ता है अगर उसमें rhizobium bacteria मौजूद है, ठीक है? So this the chapter is end here students. I hope you all understood. अब मैं आशा करती हूँ कि सब मैं आप सबको ये चैप्टर बहुत इंटरेस्टिंग तरीके से मैंने समझा पाई. आई ट्राई टू मेक दिस चैप्टर मोर इंटरेस्टिंग टू यू. आई थिंक आई एम एबल टू डू इट. सो दिस चैप्टर इज एंडेड कंप्लीटेड. आई होप यू ऑल डन योर प्रीवियस वर्क्स विच आई गिव टू यू एंड ऑल्सो अंडरस्टूड. दीज आर द एक्सरसाइज क्वेश्चंस विच आई एम प्रोवाइडिंग यू. ओके, सो फर्स्ट क्वेश्चन, व्हाई डू ऑर्गेनिजम्स नीड टेक फूड? इज हियर इज द आंसर. You read it and try to understand it because I already मैंने उसको आपको पहले से ही समझा दिया था, ठीक है? I already explained it to you, okay? So this is the second question, that is, what is the difference between parasite and saprotroph? These are the difference with examples I have written to you. I have just explained it to you, so you just read it and try to understand it, okay? This is the second question, third question, which is very important. I didn't explain it, so I am now explaining it. That how would you test the presence of starch in leaves? तो हम लोग पहले ही पढ़े थे पिछले वीडियो में कि leaves में starch का भी presence होता है. तो ये presence of starch हम लोग कैसे test करेंगे? तो इसके लिए हम लोग को iodine test करना होगा. Iodine हमारे chemist हमारे lab में, जब अगर हम लोग कभी आप लोग school जाओगे तो आप लोग जब प्रैक्टिकल करोगे तो आपको आयोडीन दिया जाएगा और एक लीव्स दिया जाएगा. तो उसमें अगर आप आयोडीन डालोगे तो अगर वो ब्लू ब्लैक कलर में चेंज हुआ वो लीव, तो वो उसमें स्टार्च है. अगर नहीं हुआ तो उसमें स्टार्च नहीं है. ओके चिल्ड्रन, सो हियर इज द फोर्थ क्वेश्चन, दैट इज अ ग्रीफ गिव अ ब्रीफ डिस्क्रिप्शन ऑफ द प्रोसेस ऑफ सिंथेसिस ऑफ फूड इन ग्रीन प्लांट्स which I already explained to you. You just read it and try to understand it, okay? I hope you will all understand this because ये सब मैंने आपको explain कर दिया है, okay? और इसका fourth point भी यहाँ पे है, okay? यहाँ तक answer है fourth का. और ये five का question है कि यहाँ पे दिया गया कि how sun are the ultimate source of energy, जिसका question मैंने पिछले video में आपको दिया था solve करने के लिए. उसका एक flow chart यहाँ पे दिया हुआ है, आप इसको ज़रूर पढ़ना और समझने की कोशिश करना, ठीक है? कि जैसे कि यहाँ पे सन है, सन और प्लांट्स क्या है? प्रोड्यूसर्स एंड ऑटोट्रॉफ्स हैं. हर्बीवोर्स, आप पिछले क्लास में, इन द प्रीवियस क्लास, यू हैव लर्न अबाउट व्हाट इज हर्बीवोर्स एंड व्हाट इज कार्निवोर्स. एंड ऑल द आफ्टर डेथ एंड डीके ऑल बिकम डिकम्पोजर. ओके, सो दिस इज द आंसर ऑफ द फिफ्थ क्वेश्चन. Okay, this is the answer of this 13th question, that why do farmers grow many fruits and vegetable crops inside the large garden greenhouse? What are the advantages to the farmers? This I explained it, that how we can replenish the soil. This is the only both are same, okay? Near about both are same. You just read it, you will understand it, I am sure, okay? So students, this is the end of this chapter. Do all these notes and exercises in your fair copy. Obviously, very carefully learn it thoroughly and revise the chapter very carefully. If you have any doubt, you can ask me. I'm going to clear your all doubts. And students, do the exercise question number 7, 8, 9. This is very easy and short. I hope you all can do it. We will meet soon in the next chapter with the next chapter, okay? मुझे लगा आप सबको अच्छा लगा होगा मेरा ये क्लास. आई ट्राइड अ लॉट टू मेक दिस चैप्टर मोर इंटरेस्टिंग टू यू. आई विल ट्राई माई लेवल बेस्ट अगेन इन द नेक्स्ट चैप्टर. सो इफ यू हैव एनी डाउट यू कैन आस्क मी, आई एम गोइंग टू क्लियर इट. ओके स्टूडेंट्स, टिल देन स्टे सेफ इन योर होम. वी विल मीट सून विद द नेक्स्ट.